सो गाइस फाइनली आज हमारे पास है गाइस एक TG 113 और एक गाइस ये बाल्टी और एक इसका ढक्कन। सो गाइस फाइनली आज हम क्या करने वाले हैं, आई होप देख कर तो आप जान ही गए होंगे। तो गाइस फाइनली आज हम करने वाले हैं गाइस इस TG 113 को इस बाल्टी के अंदर रखने वाले हैं और उसके बाद गाइस अपने फोन से म्यूजिक बजाने वाले गाइस, देखते हैं कैसी आवाज आती है गाइस। तो चलिए गाइस इसे ऑन करते हैं। कृपया इस वीडियो में दिखाए गए इस पेमेंट को ट्राई करने की कोशिश मत करें या विशेषज्ञों की निगरानी में बनाया गया। सो गाइस ये ऑन हो रहा है, देख लीजिए गाइस। तो चलिए गाइस अब इसको कनेक्ट करते हैं अपने फोन से गाइस। अब इसे हम कनेक्ट करते हैं अपने ब्लूटूथ से। अपना ब्लूटूथ ऑन करते हैं गाइस हम, और ये गाइस ये कनेक्ट हो चुका है गाइस। अब चलिए गाइस इसे बाल्टी के अंदर रखते हैं और अब बैकग्राउंड म्यूजिक बजाते हैं गाइस। और अब म्यूजिक बजाते हैं गाइस, देखते हैं कैसी आवाज आती है गाइस। देखिए यूट्यूब खुल चुका है और अब गाइस बैकग्राउंड म्यूजिक सर्च करते हैं और फिर बजाते हैं। म्यूजिक आ चुके हैं गाइस, अब इसे हम बजाते हैं। नो कॉपीराइट साउंड्स खुल चुका है गाइस। अब इनसे चलिए गाइस अब NCS म्यूजिक बजाते हैं और देखते हैं गाइस इसके अंदर से क्या आवाज आती है। सो गाइस मैंने इससे म्यूजिक को ऑन कर, देखिए गाइस आप ये क्या आवाज आती है इसके अंदर। ये देखिए गाइस क्या आवाज है गाइस, आपको मेरी आवाज भी सुनाई नहीं दोगी गाइस। ये फुल आवाज पे अपनी गाइस। सो गाइस आप देख सकते हैं गाइस कैसी आवाज है। चलिए गाइस बॉलीवुड के कुछ गाने बजाते हैं गाइस। चलिए गाइस आप दूसरा NCS म्यूजिक बजाकर देखते हैं गाइस इसके अंदर से क्या आवाज है। गाइस दूसरा NCS म्यूजिक ऑन हो रहा है गाइस, तब तक के लिए आप चैनल को कर दो सब्सक्राइब, बगल में बेल आइकन को दबाना। तब तक के लिए हम NCS म्यूजिक ऑन करते हैं। सो गाइस ये ऑन हुआ, देखा आपने ये अंदर से कैसे वाइब्रेशन या कैसा बेस बनाना है गाइस। चलिए गाइस कुछ बॉलीवुड के सॉन्ग भी बजाकर देखते हैं गाइस। सो गाइस आप सुनिए बॉलीवुड का म्यूजिक गाइस। तो आप गाइस सुन सकते हैं कैसी आवाज इसके अंदर से आ रही है। क्या खबर कैसे मौसमों को रोका है, तुमको क्या खबर कितना मैं रात से डरता हूं, सोने पे जाग उठते हैं जब ज़माना सोता है। हाँ तुम पे उंगलियां लौटे इसलिए उठाते हैं, दिल पे जख्म खाते हैं, दिल पे जख्म खाते। सो गाइस देखा आपने गाइस, ये गाइस देखिए गाइस ये TG 113 गाइस इसके अंदर था गाइस। क्या गजब की आवाज आ रही थी गाइस। आपने देखा गाइस ये TG 113 इसके अंदर था गाइस, कितनी अच्छा बेस निकाला था गाइस, कितनी अच्छी आवाज आ रही थी गाइस। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद हो तो चैनल कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।